तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव। देखिए मेरे पास हीरो कंपनी का स्प्लेंडर प्लस BS6 FI वाली वेरिएंट बाइक है। आप यहाँ पे देख रहे हैं FI का लोगो भी लगा हुआ है और ये बाइक अभी 660 किलोमीटर चला हुआ है बाइक है, बिल्कुल ये नया बाइक है। तो फ्रेंड्स इस बाइक का जो है सो फर्स्ट सर्विस हो गया है, लेकिन इस बाइक में जो अभी देखिए बिल्कुल नया बाइक है और ऐसा प्रॉब्लम बाइक में नहीं आना चाहिए। ये जो आप फ्रंट वाला जो शॉकर देख रहे हैं, इससे इतना ज़्यादा साउंड आ रहा है। पहले हम आपको बाइक को ड्राइव करके दिखला रहे हैं कि कैसा साउंड आ रहा है। फ्रंट से जैसे लग रहा है कोई चीज़ टूट रहा है अंदर में। फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बाइक का जो फ्रंट शॉकर है, सस्पेंशन है, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है, लेकिन इससे इतना ज़्यादा साउंड आ रहा है कि आप सोच नहीं सकते हैं। यह बाइक आप देख रहे हैं बिल्कुल नया बाइक है, शोरूम से नया निकला ही हुआ है। और इस पर 3-4 मैकेनिक के पास भी गया था, वो बोला कि इस बाइक का बोल्डेसर चेंज करना पड़ेगा, लेकिन इस बाइक का बोल्डेसर भी नया चेंज करवा दिए हैं, फिर भी इस बाइक का साउंड नहीं बंद हो रहा है। तो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बतलाएंगे कि इस शॉकर को साउंड को कैसे रिमूव करना है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बतला सकते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम आपके भी बाइक में है। आप देख लिए कि इस बाइक से फ्रंट से कितना ज़्यादा खटखट का साउंड आ रहा है। ऐसा प्रॉब्लम किस किस को बाइक में है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बतलाइए। और इस प्रॉब्लम को सोल्यूशन कैसे करना है ये आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बतला देंगे। तो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे।